जी ये सर होंडा सिविक के कस्टमर की कंप्लेंट थी, गाड़ी मिसिंग करती है। इसके प्लग वगैरह खोले थे, प्लग खोलने के बाद हमने चेक किया कि प्लग जो है ना पेट्रोल से भीगे हुए थे, यानी पेट्रोल की मिकदार ज़्यादा थी, हवा की कम थी। और इसमें मसला ये निकला है, इसमें मसला ये निकला है, ये जो फ्यूल पंप का बैक साइड में का जाता है ना रिटर्न, जो वाल लगा हुआ, पाइप लगा हुआ है, ये उतरा हुआ था। ये आप अभी देख सकते हैं, ये वाला ये पाइप उतरा हुआ था, ये पाइप नहीं लगा था, ठीक है। और गाड़ी जो है ना मिसिंग करती थी और पेट्रोल भी ज़्यादा खा रही थी। ये शायद किसी भाई ने उतारा या खुद ब खुद उतर गया, या काम करते हुए कोई भूल गया। तो अभी गाड़ी जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क्लियर हो गई है। गाड़ी होंडा सिविक है 2013 मॉडल। गाड़ी में मसला यही था कि ये गाड़ी मिसिंग करती थी बस।